इस तरीके से वो शुरू में देखना, हमारी वीडियो में इसी में शुरू में देख लेना, इन्होंने उंगलियां भी ऐसे मोड़ रखी। तो अभी हमारे हिसाब से मतलब ठीक नहीं है, मतलब इन्हें आराम मिल गया। तो वही चीज दिखा रहा हूँ कि L4-5 बॉडी कहाँ पहुंचा देती है, पैरालाइज कर देती है, मतलब शरीर को बेकार कर देती है। तो आप इसमें ज्यादा टाइम न लें, ज्यादा लेट ना हो, कि उन्होंने 6 महीने पहले हुआ, उन्हें पता लग गया, उन्होंने ट्रीटमेंट ले लिया। मुझे 12 साल हो गए, 12 साल इन्हें 12 साल हो गए। क्या ऑपरेशन भी लगा? दुबई में इलाज कराया, चेन्नई में जाके इलाज कराया, जबलपुर में जाके इलाज कराया, कहीं भी नहीं हुआ। अच्छा, आपने दुबई में भी कराया जाके? दुबई में कराया इलाज। अच्छा, ये आपके